सबका अपना चैनल मेडिकल मस्ती। दोस्तों आज हम बात करेंगे मोंटलीकास्ट लिवोसिट्रिजिन टैबलेट क्या है, क्यों दिया जाता है और ये कैसे काम करती है। थोड़ा भी छींक आया, देह में इचिंग हुआ, आपने किसी केमिस्ट शॉप पर गए और मोंटलीकास्ट लिवोसिट्रिजिन खा लेते हैं, क्या है इसकी सच्चाई और किस पर काम करते हैं, क्या इसका साइड इफेक्ट है, आइए जानते हैं। इसका डोज क्या होता है, इन सारे बातों की मैं जानकारी दूंगा। दोस्तों मोंटलीकास्ट लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड मेडिसिन क्या है। देखिए दोस्तों, मोंटलीकास्ट जो बोल रहे हैं, मोंटलीकास्ट ये ल्यूकोटामाइन केमिकल्स हार्मोन है जो हमारे ब्रेन में उत्पन्न होता है। अब जैसे आपको छींक आया, जैसे छींक उत्पन्न होगा, इस समय क्या होता है, ये क्या करेगा, ल्यूकोटामाइन हार्मोन एक्टिव हो जाएगा तो आपको छींक इचिंग हो जाएगा। अब बात करें लिवोसिट्रिजिन, दोस्तों लिवोसिट्रिजिन वो हिस्टामाइन केमिकल्स है और हार्मोन्स है। अब ये हिस्टामाइन क्या करता है, जब भी हमारे शरीर में बढ़ेगा तो आपको आएगा खुजली आएगी, छींकी आएगा, बहुत बार देखिए ऐसे ऐसे करने लगते हैं, नाक मिचलना शुरू हो जाएगा, देह पे स्केचेस होगा, कहीं कहीं लाल लाल दाना हो जाएगा, या बहुत दिन से आपको बुखार आ रही है, बुखार भी नहीं ठीक हो रहा है, और कहीं कहीं और फेस में भी देखेंगे दाना आ जा रहा है, या कहीं इचिंग है, दिनाई दाग धब्बा टाइप की अगर आता है तो ये क्या होता है कि आपके शरीर में हिस्टामाइन केमिकल बढ़ जाने के। तो दोस्तों जब बढ़ेगा तो उसको घटाने के लिए हम किसका इस्तेमाल करेंगे, एंटी हिस्टामाइन। तो जो मोंटलीकास्ट लिवोसिट्रिजिन टैबलेट है वो क्या है, एंटी हिस्टामाइन है। अब एंटी हिस्टामाइन क्यों देते हैं, कि इन हिस्टामाइन को कम करने के लिए। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि मोंटलीकास्ट लिवोसिट्रिजिन के काम क्या है। ये काम है आपको किसी भी प्रकार का एलर्जी, छींक, छोटा छोटा दाना, लाल लाल टाइप का जो दाना होता है, इसमें काम करते हैं। दोस्तों सेट्रिजिन जो टैबलेट है उससे नींद ज़्यादा आती है, जबकि मोंटलीकास्ट लिवोसिट्रिजिन नींद कम आती है। इसका नींद इसलिए आता है कि हार्मोनल मेडिसिन है, थोड़ा सा आप रिलैक्स हो जाए, और ये आप रात के समय एक टैबलेट ले तो ज़्यादा बेटर है। दोस्तों उम्मीद करूँगा मोंटलीकास्ट लिवोसिट्रिजिन से संबंधित मैं सारी जानकारी दे पाऊँ। ऐसे वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल मेडिकल मस्ती को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। थैंक यू।